महेंद्र सिंह धोनी इंडियन क्रिकेट टीम के अब तक के सबसे सफल कैप्टन। इतने सफल कि महेंद्र सिंह धोनी के जीवन पर एक बायोपिक भी बन गई, जिसे लोग काफी पसंद भी कर रहे हैं। इस फिल्म में महेंद्र सिंह धोनी के संघर्ष से लेकर सफलता तक की कहानी दिखाई गई है। अगर आपने ये फिल्म देख ली है तो धोनी के स्कूली दिनों के एक दोस्त को आपने जरूर देखा होगा। नाम है संतोष लाल। संतोष लाल अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन संतोष लाल वही इंसान है जिन्होंने धोनी को वो शॉट सिखाया जिसने उन्हें क्रिकेट जगत में सबसे अलग पहचान दी, हेलीकॉप्टर शॉट। इसी शॉट से धोनी ने दुनिया की हर टीम के छक्के छुड़ा दिए। वो संतोष लाल ही थे जिनके साथ धोनी हेलीकॉप्टर शॉट की प्रैक्टिस किया करते थे। उस वक्त संतोष और धोनी शॉट को थप्पड़ शॉट कहा करते थे। झारखंड की गलियों से निकलकर संतोष का वही थप्पड़ शॉट बाद में वर्ल्ड क्रिकेट में एक ट्रेडमार्क बन गया। धोनी और संतोष साथ में क्रिकेट खेलते थे। दोनों ने साथ में झारखंड रणजी टीम में एंट्री की। लेकिन एक तरफ जहां धोनी सफलता की तरफ हर दिन बढ़ रहे थे, वहीं दूसरी तरफ संतोष पैनक्रेटाइटिस नाम की गंभीर बीमारी का शिकार हो रहे थे। धीरे धीरे ये खतरनाक बीमारी संतोष को अपनी गिरफ्त में ले रही थी। संतोष की बीमारी की गंभीरता को जानकर धोनी ने अपने दोस्त संतोष के लिए दिल्ली में बेहतर इलाज की व्यवस्था की। संतोष दिल्ली आए, इलाज कराया, लेकिन किस्मत ने संतोष लाल का साथ नहीं दिया और जुलाई 2013 में संतोष ने दुनिया को अलविदा कह दिया और इस तरह हेलीकॉप्टर शॉट के जनक का दर्द भरा अंत हो गया।